शॉर्टनिंग है। ये शॉर्ट नहीं है, ये वाला शॉर्ट है, ये वाला बड़ा है। ठीक है, ये अंगूठा देखेंगे तो इसमें आधा इंच का डिफरेंस है अप्रॉक्स। ये वाली बड़ी है, ठीक ठीक है सर, बिल्कुल ढीला है। खोल के रखिए और ऊपर भी इसी साइड में दर्द रहता है ना। खोल के रखेंगे, खोल के चलने में जो टेढ़ापन पहले था वो उससे कम है। टेढ़ापन अभी भी थोड़ा लग रहा है, अभी भी थोड़ा। चलिए चलिए चल के आइए। अभी भी थोड़ा लग रहा है, आज तीसरे दिन है आपका। ठीक है, और पहले जो टेढ़ापन था और उसमें कुछ अंतर लग रहा है। जो पहले जो चल रही थी टेढ़ा ज्यादा था, अभी थोड़ा सा मुझे कम लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है इसमें? थोड़ा बहुत कम लग रहा है। दर्द कितना कम है? दर्द थोड़ा बहुत कम है, मतलब तीसरा दिन है और कम है थोड़ा। हाँ ठीक, आइए उधर से चलिए चलिए। जो कसरत बताए हैं, जो एक्सरसाइज बताए हैं, कर रही है ना आपने?